दोस्तों, किंगफिशर परिंदे को तो आपने देखा होगा जो अक्सर पेड़ों में अपनी चोंच फंसाए मिलती है। कुछ लोग कहते हैं कि शरारती लोग इनकी चोंच जानबूझकर पेड़ों में फंसा देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं। दरअसल ये घने जंगलों के बीच तेजी से उड़ती हैं और पेड़ों से टकराकर कभी कभी इनकी चोंच नर्म पेड़ों में फंस जाती है, और अगर ये एक बार पेड़ में फंस जाती है तो अपने छोटे पैरों की वजह से फिर ये निकल नहीं पाती। ये मछली की बहुत ही शौकीन होती है। अपनी तेज रफ्तार से ये मछलियों का शिकार करके उसे बड़े ही चाव से खाती है।